हेलो ओके आई एम ऑडिबल। अच्छे से सुन पा रहे हैं ना जो प्रेजेंट है? अगर अच्छे से सुन पा रहे हैं यस टाइप कर दीजिए, देन आई विल बिगिन द क्लास। होप आई एम ऑडिबल टू यू। अगर ऑडिबल हूँ यस टाइप कर दीजिए प्लीज। ओके थोड़ी देर के लिए रुकेंगे ताकि दूसरे भी ज्वाइन कर पाए। आफ्टर दैट आई विल स्टार्ट द क्लास। टुडे एज यू कैन सी वी विल स्टडी अबाउट एम्फीबियस। ओके टेट्रापोड में हम एम्फीबियस पढ़ेंगे। ओके चलो लेट्स बिगिन। सो इन द प्रीवियस क्लास वी हैव स्टडीड अबाउट एग्नाथास एंड नेथोस्टोमाटास। एग्नाथास क्या थे? जॉलेस फिश थे, ठीक है, और नेथोस्टोमाटास क्या थे? जॉड फिश थे। अब आई हैव टोल्ड यू इन द प्रीवियस क्लास दैट इन द केस ऑफ एग्नाथास हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था? ऑस्ट्रैकोडर्म एंड साइक्लोस्टोमाटास। एंड नेथोस्टोमाटास में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था? दैट इज द पीसेस। पीसेस में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? प्लैकोडर्मी, कॉन्ट्रैक्टस एंड ऑस्ट्रिक्टस। अब नेथोस्टोमाटास, द सब फाइलम नेथोस्टोमाटास, द सेकेंड पार्ट दैट इज द सेकेंड सुपर ग्रुप टेट्रापोडा वी विल स्टडी डिफरेंट क्लासेस। फर्स्ट वी विल स्टडी अबाउट एम्फीबिया। ओके जस्ट अ सेकेंड। पहले वाले क्लास में आई होप देर इज नो डाउट। ओके आई होप देर इज नो डाउट दैट यू हैव फ्रॉम द प्रीवियस क्लास। इफ देर इज एनी डाउट प्लीज आस्क मी। ओके ओके सो द फर्स्ट दैट वी विल स्टडी अबाउट एम्फीबियस। एम्फीबियस के बारे में कुछ जानेंगे। पहले हम लोगों ने क्या देखा था? हम लोगों ने देखा था कि वी हैव सीन द एक्वेटिक लाइफ दैट इज द फिशेस। फिशेस मतलब मेनली द फिश टाइप ऑर्गेनिजम्स दैट आर एक्वेटिक इन हैबिटेट। वी हैव सीन देम। नाउ since there was evolution from fish that was fully aquatic to terrestrial organisms, okay, now these organisms which lived both in the aquatic and the terrestrial environments unko hum kya bolte hain? Amphibians. Okay now in this case see what do you mean by the amphibians.
Now, vertebrates, as we know that we are studying about the vertebrate paleontology, the vertebrates, they made a significant evolutionary move in the Devonian. Devonian tak wo aa chuke the. Matlab vertebrates ne ek significant move, they have shown a significant change by Devonian. And the first tetrapod, it has appeared and it stepped on land. Okay. Now, in this case, the tetrapods that were basal in nature, means the basic types of tetrapods, they were often termed as amphibians, okay? They radiated exclusively during the Carboniferous and early Permian, some as well as subaquatic forms. Now, see, in the case of the fish, which were mainly the aquatic forms, they now have evolved and they have come on land also. And this evolutionary change, it was marked by the Devonian time, and the first tetrapod, it has appeared on land. Now, since the tetrapod that has first appeared on land, those early forms of tetrapods, they were known as the basal forms, and they included the amphibians. Amphibians kya the? Wo basal tetrapods the. That is the initially, they are changed from the aquatic to the terrestrial habitat. The organisms that showed this change, they were the basal tetrapods, okay? They were the amphibians. Now, the amphibians, they radiated exclusively during the Carboniferous and early Permian. Matlab kya hai? Ye jo amphibians hai na, jo land and water, they live in both the habitats, they have shown a significant radiations in the Carboniferous and early Permian. And some as well as subaquatic forms, but many larger forms. मतलब क्या थे? ये जो amphibians थे, वो उनमें generally subaquatic forms पाए जाते थे, but mostly they were also larger forms. ये जो large amphibians थे, that fed on the fishes, okay, and other tetrapods, and that could in some cases fully lived terrestrial habit. ये जो लार्जर टेट्रापोड्स आ चुके थे, ये क्या करते थे? ये जनरली फीड करते थे ऑन द फिशेस एंड अदर टेट्रापोड्स, एंड दे कुड आल्सो हैव अ फुल्ली टेरेस्ट्रियल फॉर्म ऑफ लाइफ. नाउ द बेसल टेट्रापोड्स, दैट इज द एम्फीबियंस, इंक्लूडेड द लिविंग फॉर्म्स. क्या क्या थे? फ्रॉग्स, सैलामेंडर्स, न्वेस्ट्स, ऑल दीज टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स वर फाउंड इन द बेसल टेट्रापोड्स. मतलब एम्फीबियंस में ये सब पाए जाते थे. अब क्या है? न्वेस्ट जो है वो क्या है? दैट इज अ स्मॉल स्लेंडर बॉडीड एम्फीबियन विद अ लंग्स एंड अ वेल डेवलप्ड टेल, टिपिकली स्पेंडिंग इट्स एडल्ट लाइफ ऑन लैंड एंड रिटर्निंग टू वाटर टू ब्रीड. मतलब समझ में आया है? दैट इज द एम्फीबियंस. ये एम्फीबियंस का प्रॉपर्टीज क्या होता है? वो पार्टली टेरेस्ट्रियल होते हैं और पार्टली एक्वेटिक हैबिटेट में रहते हैं. अब ये जो न्वेस्ट है, ये ट्रांजिशन बहुत अच्छे से शो कर रहा है. दैट इज दे possessed lungs, ठीक है, that is required for respiration on land, as well as they had a tail, okay, that helped them to swim in the water, and typically they used to spend their adult life. मतलब जब grown up stage में आ जाते थे, they used to spend their life on land, and while they used to breed, they returned to the water. So amphibians में क्या क्या हम लोगों ने देखा? That is the frogs. हमें पता है कि frogs जो होते हैं, they can live both in water as well as on land. And the frogs also, they live on land, the adult form, they are found on the land, but while they breed, they return to the water. है ना? And the salamanders and the nests are the other amphibians. अब क्या है? देखो, the name amphibians, by the name amphibians क्या मतलब है? That is both life. Both life का मतलब क्या है? It refers to the fact that the modern forms like the frogs, salamanders, nests, they lived both in water and on land, and it assumed that the fossil forms have done so. मतलब क्या है? ये जो amphibians का नाम दिया गया है, किस basis पे है? That is, it is mainly, it indicates that they live both on land and in the water, and so they live a dual life, both life. So the name amphibians was given. Now see this picture. As you can see here, what you can see, a fish-like organism, it has that was present in the water, it had now been partially developed itself, it has evolved, hai na, jo iske four
लिम्स थे, ये जनरली क्या एक मतलब इवोल्यूशन शो करके दे आर फॉर्म्ड इनटू टोज, ठीक है, सो दैट दे कैन वॉक ऑन द लैंड. एंड सो दिस ट्रांजिशन ऑफ द एक्वेटिक टू द टेरेस्ट्रियल ये क्या दिखाता है, एक एम्फीबियंस का दिखाता है. अब जनरली ये जो ट्रांजिशन हमें शो मतलब मिल रहा है, वी फाइंड इट विन द लो फिंड फिशेस, ओके, दैट जनरली शोज द ट्रांजिशन फ्रॉम द एक्वेटिक टू द टेरेस्ट्रियल हैबिटेट टू गिव द अर्ली एम्फीबियंस. नाउ सी हियर व्हाट इट इज देयर रिटन दैट ड्यूरिंग द लेट डिवोनियन. लेट डिवोनियन मतलब डिवोनियन के टाइम पे एम्फीबियंस हैज कम ऑन द लैंड. द टेट्रापोड वेजल टेट्रापोड हैज ऑलरेडी इवॉल्व्ड. नाउ ड्यूरिंग द लेट डिवोनियन सर्टेन डिसेंडेंट्स ऑफ द क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिशेस केम आउट फ्रॉम वाटर ऑन द लैंड एंड अडॉप्टेड देमसेल्व्स टू द न्यू मोड ऑफ लाइफ. मतलब क्या है, ये जो एम्फीबियंस है ये कहीं से तो अचानक नहीं आ गया है ना, ये कहाँ से आए हैं. वी हैव स्टडीड अबाउट द फिशेस. नाउ इन द केस ऑफ द क्लास ऑस्टिक्थिस यू हैव सीन दैट इन द केस ऑफ द क्लास ऑस्टिक्थिस में हमें क्या देखा गया था, दैट दे कंसिस्ट ऑफ अ ऑर्डर दैट इज क्रॉस ऑफ टेरिजियन. दीज क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिशेस दे केम आउट फ्रॉम द वॉटर ऑन टू द लैंड एंड अडॉप्टेड देमसेल्व्स टू द न्यू मोड ऑफ लाइफ. मतलब क्या है, ये जो ट्रांजिशन देखा गया है फ्रॉम द फिश टू द एम्फीबियंस, दिस वॉज मार्क्ड बाई द क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिशेस. द क्रॉस ऑफ टेरिजियन इज एन ऑर्डर ऑफ द क्लास ऑस्टिक्थिस एंड इंक्लूडेड द लो फिंड फिश. मतलब क्या है, जो हमें पिसेस में वेन वी हैव स्टडीड अबाउट द पिसेस, ओके, इन द केस ऑफ द पिसेस वी हैव सीन दैट देयर वॉज अ क्लास, ओके, इन द सुपर क्लास पिसेस वी हैव सीन दैट देयर वॉज अ क्लास कॉन्ड्रिक्थिस. कॉन्ड्रिक्थिस में हम लोगों को एक ऑर्डर दैट इज द क्रॉस ऑफ टेरिजियन, द ऑर्डर क्रॉस ऑफ टेरिजियन ऑफ द क्लास कॉन्ड्रिक्थिस विच बिलोंग टू द सुपर क्लास पिसेस, दे हैड इवॉल्व्ड फ्रॉम द एक्वेटिक हैबिटेट एंड दे हैड अडॉप्टेड देमसेल्व्स सो दैट दे कुड लिव ऑन द लैंड ऑल्सो एंड दे हैड बीन द मीन्स ट्रांजिशनल फेज ऑफ द फिश टू एम्फीबियंस, ओके, द क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिशेस. नाउ सी इन दिस केस द क्रॉस ऑफ टेरिजियंस दे आर नोन एज द लो फिंड फिशेस. एज यू कैन सी इन द फिगर इट इज सेड दैट द लो फिंड फिशेस दे हैड इवॉल्व विद टाइम सो दैट दे कुड लिव बोथ ऑन लैंड एंड ऑन वाटर एंड सो दे हैव मार्क्ड द इवोल्यूशनरी चेंज. दे आर द लिंक बिटवीन द फिश एंड द एम्फीबियंस. नाउ दे अपियर्ड इन द मिडल डिवोनियन, मतलब डिवोनियन के टाइम तक टेट्रापोड आ चुके थे. अब बेजल टेट्रापोड में जो मतलब क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिश, दे हैव अपियर्ड इन द मिडल डिवोनियन एंड वेर द एंसेस्टर्स टू द फर्स्ट एम्फीबियंस, ठीक है. ये जो क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिश थे ये कब तक अपियर हो चुके थे, ये मिडल डिवोनियन तक अपियर हो चुके थे एंड दे वेर द एंसेस्टर्स टू द फर्स्ट एम्फीबियंस. द अर्ली क्रॉस ऑफ टेरिजियंस वेयर फ्यूजीफॉर्म. फ्यूजीफॉर्म मतलब क्या है, दे हैड अ टैपरिंग बॉडी. टैपरिंग बॉडी मतलब क्या है, फिश लाइक दैट इज टैपर्ड एट बोथ द एंड्स, है ना, ये है. एंड फ्यूजीफॉर्म फिशेस विद अ स्ट्रॉन्ग हेट्रोसर्कल टेल, स्ट्रॉन्ग नोटोकॉर्ड, हाईली ऑसिफाइड ब्रेन केस, शार्प टीथ, पॉइंटेड एंड लैबिरिंथाइन, अडॉप्टेड फॉर ग्रास्पिंग प्रेज एंड वेल डेवलप्ड नॉस्ट्रल्स. देखो अब क्या है, ये जो क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिश है ना, ये जो फिश का वेराइटी हम लोग देख रहे हैं विद इन द क्लास ऑस्टिक्थिस, इसमें क्या क्या देखने को मिल रहा है, वॉट आर द चेंजेस दैट हैज ऑकर्ड मीन्स दैट हैव लिंक देम विद द एम्फीबियंस. फर्स्ट दे आर बेसिक कैरेक्टरिस्टिक इज दैट दे आर द फ्यूजीफॉर्म फिशेस, ठीक है. हमें पता है कि फिश में स्ट्रीमलाइन बॉडी होता है विच हेल्प्स देम टू स्विम इन द वाटर. सो दे हैव अ फ्यूजीफॉर्म नेचर विथ अ स्ट्रॉन्ग हेट्रोसर्कल टेल. हेट्रोसर्कल टेल का मतलब क्या है, देखो इन दिस फिगर व्हाट यू कैन सी इज अ हेट्रोसर्कल टेल फिगर. इन फिश अ टेल इन विच द टिप ऑफ द वर्टिब्रल कॉलम टर्न्स अपवर्ड. ये क्या है, वर्टिब्रल कॉलम है ना, ये जो है ये जो पार्ट है दिस इज द वर्टिब्रल कॉलम एंड द टिप ऑफ द वर्टिब्रल कॉलम इट हैज टर्न्ड अपवर्ड एक्सटेंडिंग इन टू द डॉर्सल लोब. दिस पार्ट इज द डॉर्सल लोब, इट एक्सटेंड्स इन टू द डॉर्सल लोब.
ऑफ द टेल फिन, ये क्या है, टेल का पिक्चर है ना, ऑफ द टेल फिन एंड द डॉर्सल लोब इट इज ऑफ ऑफन ग्रेट लार्जर देन द वेंट्रल लोब. इधर क्या है, वेंट्रल लोब है. तो जब वर्टिब्रल कॉलम, द टिप ऑफ द वर्टिब्रल कॉलम इट टर्न्स अपवर्ड एंड एक्सटेंड्स इन टू द डॉर्सल लोब, दीज टाइप्स ऑफ फिश दे आर नोन एज द दीज टाइप्स ऑफ फिश दे हैव अ हेट्रोसर्कल टेल्स. ओके, द हेट्रोसर्कल टेल्स दे आर मेनली प्रेजेंट विद इन द बोनी फिशेज. बोनी फिशेज मतलब क्या पढ़ाया था, दैट इज द ऑस्टिक्थिस एंड दे आर ऑल्सो फाउंड विद इन द कार्टिलेजिनियस फिशेज दैट इज द कॉन्ड्रिक्थिस, जिसका वेराइटी क्या था, शार्प. तो हम लोग क्या देख रहे हैं, ये जो प्रोसोप्टेरिजियन फिश है, दे कंसिस्ट ऑफ अ हेट्रोसर्कल टेल इन विच द वर्टिब्रल कॉलम हैज टर्न्ड अपवर्ड इन टू द डॉर्सल लोब. ओके, दे हैव अ स्ट्रॉन्ग नोटोकॉर्ड. ओके, एंड हाईली ऑसिफाइड ब्रेन केस, शार्प टीथ. दीज शार्प टीथ हेल्प देम टू ग्रैच द प्रे. ओके, दैट वॉज ऑफ लैबिरिंथाइन कैरेक्टर्स. लैबिरिंथाइन का मतलब भी देखेंगे. एंड वेल डेवलप्ड नॉस्ट्रल्स. अब क्या है, नॉस्ट्रल्स का काम क्या होता है, जनरली द फिश दे हैव गिल्स, दे डू नॉट हैव अ लंग्स. सो उनमें नॉस्ट्रल्स का कोई सिग्निफिकेंट मतलब फंक्शंस तो होता नहीं है. नाउ एज दे आर इवॉल्विंग टू द सो दैट दे कुड अडेप्ट टू द लैंड, दे हैव डेवलप्ड नॉस्ट्रल्स सो दैट दे कुड ब्रीद इन एंड आउट. सो हियर द क्रॉसप्टेरिजियंस दे हैव वेल डेवलप्ड नॉस्ट्रल्स. द स्कल एंड जॉज वेर कंप्लीटली बोनी, अ फीचर ऑब्जर्व इन अदर बोनी फिशेज एंड इन द लैंड लिविंग वर्टिब्रेट्स. अब क्या है, हम लोगों में क्या देखा जाता है, हम लोग जो इवॉल्व फॉर्म होते हुए आए हैं, जनरली वी सी दैट वी हैव अ स्कल एंड जॉज दैट आर बोनी इन नेचर. ओके, एंड दिस इंडिकेटेड द पोजिशन ऑफ द क्रॉस ऑफ टेरिजियन ऑन द डायरेक्ट लाइन ऑफ डिसेंडेंट बिटवीन फिश एंड एम्फीबियंस. ठीक है, ये जो फिश एंड एम्फीबियंस का जो ट्रांजिशन हुआ है, किसने दिखाया, क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिशेस ने. हाउ, बिकॉज द क्रॉस ऑफ टेरिजियन फिशेस जे दे हैव शोन दैट देयर स्कल एंड जॉज वेर कंप्लीटली बोनी इन नेचर, दैट इज अ कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ द लैंड लिविंग वर्टिब्रेट्स. दे हैव वेल डेवलप्ड नॉस्ट्रल्स, दे हैव शार्प टीथ बाय विच दे कुड ग्रास्प देयर प्रे एंड विच इज लैबिरिंथाइन इन कैरेक्टर. ओके, all these forms, this shows that the crossopterygian fishes, they had evolved to form the land-dwelling amphibian varieties. Okay, now here what we can see is the first amphibian, naam kya hai, Ichthyostega. Please remember that the first amphibian name is Ichthyostega. It was reported from the freshwater deposit of eastern Greenland. Eastern Greenland ke freshwater deposit mein the first amphibian fossil, the Ichthyostega, it was found and it showed some character of the first crossopterygians and some characters of the true amphibians. ठीक है, इनमें कुछ characters crossopterygians के थे और कुछ characters true amphibians के थे. मतलब ये क्या है, this was a link between the fish and the amphibians. Now another most important type is the Acanthostega. Okay, the Acanthostega, another amphibian, the Acanthostega, it is of the Devonian of Greenland. Ye bhi Devonian of Greenland, it was found within the Greenland in the Devonian time. Okay, so the important example is the Ichthyostega, another is the Acanthostega. Please keep these examples in mind. Okay, these are important. Now next what we have seen, now in the case of, देखो amphibians हम लोगों ने देखा, amphibians हम लोगों ने समझा कि amphibians का जो मतलब they, how they have came into existence, by Devonian they have came into existence, where the crossopterygian fish जो early Devonian form थे, they have evolved to have well-developed nostrils, heterocercal tails, strong notochord, then what are the skull and the jaw bones, they were bony in nature, the skull and jaws within the crossopterygian fish, they were bony in nature, what which indicated that these crossopterygian fishes, they had evolved themselves so that they can live on the land. Okay, wo land mein bhi reh sakte hain, and they have marked the transitional phase between the fish and the amphibians. अब क्योंकि हम लोगों ने एम्फीबियंस देख चुके हैं, वट दे आर ऑल्सो नोन एज द बैजल टेट्रापोड्स. ये एम्फीबियंस के कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, दैट इज दे आर कोल्ड ब्लडेड. नाउ
कोल्ड ब्लडेड, व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म कोल्ड ब्लडेड? ठीक है, हमें पता है कि कोल्ड ब्लडेड, वार्म ब्लडेड, वी हैव सीन दीज टर्म्स. अब कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स कौन कौन से होते हैं? दैट इज दोज दे कैन नॉट प्रोड्यूस और रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर बाई देमसेल्स एंड दे डिपेंड अपॉन द सराउंडिंग. ओके, कोल्ड ब्लडेड एनिमल दे कैन नॉट रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर बाई देमसेल्स एंड दे डिपेंड अपॉन द सराउंडिंग. अब एम्फीबियंस क्या है? दे आर द कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिजम्स. सेकेंड क्या है? इन द केस ऑफ द एम्फीबियंस दे लिव बोथ ऑन लैंड एंड ऑन वाटर. दैट इज दे हैव अ डबल मोड ऑफ लाइफ. ठीक है, नाउ थर्ड क्या क्या है? दैट इज दे हैव अ डेवलपमेंट ऑफ लंग्स. लंग्स नहीं होंगे सो दे कैन नॉट सर्वाइव ओवर इन द लैंड. सो द गिल्स दे हैव इवॉल्व्ड इन टू द लंग्स. ठीक है, ये एक इवोल्यूशनरी मतलब चेंज हम लोगों ने देखा. देन क्या है? दे हैव अ म्यूसिन कवर ऑन देयर स्किन. वाई? बिकॉज दिस म्यूसिन कवर दे हेल्प्स द एम्फीबियंस सो दैट दे डू नॉट डिहाइड्रेट. दिस स्किन डू नॉट डिहाइड्रेट. ठीक है, वो डिहाइड्रेशन से बचाता है. द म्यूसिन कवर इट अवॉइड्स डिहाइड्रेशन. ओके, एंड दे हैव अ स्ट्रॉन्ग बैकबोन. नाउ एज दे हैव अ स्ट्रॉन्ग बैकबोन, ओके, दिस इज ऑल्सो इवोल्यूशनरी चेंज दैट वी हैव सीन. ओके, दीज आर द एम्फीबियन कैरेक्टर्स विद इन द ऑर्गेनिजम्स. नाउ दीज ऑर्गेनिजम्स दे आर ऑल्सो ओवीपेरस. दीज ऑर्गेनिजम्स दे आर ऑल्सो ओवीपेरस एनिमल्स. ओवीपेरस एनिमल्स मतलब क्या है? दे ले एग एंड फ्रॉम दीज एग्स हैचेस द यंग वंस. सो दे आर ओवीपेरस एनिमल्स एंड दे ले एग एंड द यंग वंस दे हैच आउट फ्रॉम द एग. सो दे आर ओवीपेरस इन नेचर. ओके, and here in this case there is a respiration by means of gills only occur at the larval stage. ye larval stages mein gills ki madad se wo karte hain. and what we have seen in the न्यूट्स या फिर फ्रॉग्स में हम लोग क्या देखते हैं कि लार्वल स्टेजेस में द लार्वास दे रिस्पायर बाय द हेल्प ऑफ द गिल्स एंड लेटर एज दे बिकम द एडल्ट फॉर्म दे कम ऑन टू द लैंड एंड दे हैव द लंग्स ऑल्सो टू फॉर रेस्पिरेशन. ओके, सो द एम्फीबियन कैरेक्टर्स व्हाट आर दे? दे आर कोल्ड ब्लडेड, दैट इज दे कैन नॉट रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर बाई देमसेल्स. दे डिपेंड अपॉन द सराउंडिंग. दे हैव अ डबल मोड ऑफ लाइफ. दे लिव ऑन लैंड एज वेल एज इन वाटर. दे हैव डेवलपमेंट ऑफ लंग्स एंड जनरली इट इज सीन दैट इन द लार्वल स्टेज दे रिस्पायर बाई हेल्प ऑफ द गिल्स. दे हैव अ म्यूसिन कवर ऑन देयर स्किन विच हेल्प्स द एम्फीबियंस सो दैट दे डू नॉट डिहाइड्रेट. ओके, now another is that they have a strong backbone and they lay egg and they are the oviparous animals. That is their young ones they develop by hatching of the eggs. Okay, these are the amphibian characters. Now next kya hai? Next what we have, you can see here is the picture of Acanthostega and Ichthyostega. जो मैंने कहा है कि Ichthyostega the first amphibian, you can see this is the Ichthyostega and you can see this is the Acanthostega. These are the examples of the tetrapods, the amphibians. Now एक चीज जो important है, please write it down, that in the case of the Ichthyostega, it was discovered from the fossil that it has 7 limbs in its hind feet. Okay, सात थे. That is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ये जो sorry, not this, this one, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. There was 7 limbs on their hind feet. ठीक है,
एंड द एकांथोस्टेगा दे हैड 8 लिम्स इन बोथ फोर एंड हाइंड फीट. ओके, इसमें 8 थे, दैट इज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड 8. ठीक है, 8 थे इसमें. मतलब एकांथोस्टेगा में क्या है, दैट इज दे हैव 8 लिम्स ऑन द बोथ द फोर फीट एंड द हाइंड फीट, एंड द इक्थायोस्टेगा दे हैव 7 लिम्स ऑन द हाइंड फीट. ये हमें फॉसिल रिकॉर्ड से मिला है. ओके, नाउ नेक्स्ट व्हाट वी हैव इज द क्लासिफिकेशन ऑफ एम्फीबिया. अब ये तो समझ में आ गया है कि एम्फीबियंस हम किसे कहते हैं, एम्फीबियन कैरेक्टर्स क्या क्या होते हैं, और एम्फीबियाज जो है वो कहाँ से इवॉल्व होके आए हैं, विच इज़ द इनिशियल ऑर्गेनिज्म फ्रॉम विच द एम्फीबियंस हैज़ इवॉल्व द क्रॉसप्टेरिजियन फिशेस. ओके, और क्या है एम्फीबियंस का एग्जाम्पल, मोस्ट इंपॉर्टेंट इज द इक्थायोस्टेगा, एकांथोस्टेगा. ठीक है, नाउ क्लासिफिकेशन देख लेते हैं. Now, in the case of the basal tetrapods, that are the amphibians, they are classified into three subclasses. Teen subclasses hai inme. That is, first is the labyrinthodontia, the lepospondyli, and the lysamphibia. Ab dekho, the labyrinthodontia, the Devonian to Triassic forms, and the lepospondyli, the carboniferous to early Permian forms. These two are the extinct forms, okay, of amphibias. And lysamphibia, they are the मॉडर्न एम्फीबियंस. ठीक है, देखते हैं कैसे. दैट इज सी, फर्स्ट वी हैव द लैबिरिंथोडोंटिया. लैबिरिंथोडोंटिया जो सब क्लास है उनमें क्या क्या है, दैट इज दे आर कैरेक्टराइज्ड बाय लैबिरिंथोडोंट टीथ स्ट्रक्चर. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज कीप इन माइंड दैट द लैबिरिंथोडोंटिया दे आर कैरेक्टराइज्ड बाय लैबिरिंथोडोंट टीथ स्ट्रक्चर. What does the term labyrinthodont teeth structure means? That is, they have a type of sharp and conical tooth. मतलब उनके जो दांत होते हैं वो sharp होते हैं, and they are conical in nature, and they are made up of infolded enamel that provides a grooved and strong reinforced structure. यहाँ पे देखो, in this figure, it is the diagrammatic cross section of the portions of the labyrinthodont teeth. ये जो labyrinthodont teeth का cross section का portions दिखाया गया है, इसमें क्या है? The sinuous lines indicate, ये जो sinuous lines है ना, ये जो surface पे you are seeing all these curved sinuous lines, these are the formed by complete infolding of the enamel surface of the tooth. ठीक है, हमारे teeth में जो enamel का layers होता है, वो जो enamel surface के infolding के वजह से this is formed. This type of sinuous highly curved patterned surface is formed, and this type of teeth structure, it is known as the labyrinthodont teeth structure, and they are generally sharp, conical, and they are strong type of teeth. And what are the other is that they are the large solid skull. ठीक है, ये जो labyrinthodonts हैं इनमें first क्या है, that is they have a labyrinthodont teeth structure. What is a labyrinthodont teeth structure? That is, here the teeth is sharp and conical, and here there is infolded enamel layer that makes a grooved and strong reinforced structure of the teeth. And second is that they have a large solid skull. उनमें जो स्कल होते हैं वो लार्ज होते हैं एंड सॉलिड होते हैं. ठीक है, नाउ एग्जांपल इक्थायोस्टेगा. ठीक है, द फर्स्ट एम्फीबियन दैट वी हैव सीन द इक्थायोस्टेगा. इक्थायोस्टेगा में हम लोगों ने क्या देखा, दैट इज 7 लिम्स होते हैं हाइंड फीट में. नाउ इस रेंज इज अपर डेवोनियन टू अपर कार्बोनिफेरस. ठीक है, सेकेंड क्या है, द सब क्लास Lepospondyli. This is also the extinct amphibian class. The subclass Lepospondyli, it is characterized by, first is the small sized amphibians. They are small sized amphibians. They have a simple tooth pattern. They have, second is the simple tooth structure hote hain. Inme koi waisa type ka infolding within the enamel layer is not shown. They have a simple tooth structure. And another important type is that is it is characterized by a fused spool like vertebrae. Now you see, what do you mean by a fused spool like vertebrae? Ab hame kya dikh raha hai in pictures mein, that is, we are seeing the vertebral
कॉलम, दिस इज द वर्टिब्रल कॉलम एंड दीज आर द इंडिविजुअल वर्टिब्रेज, ठीक है, ये क्या है, इंडिविजुअल वर्टिब्रेज है ना, ये जो वर्टिब्रेज है ना ये स्पूल लाइक दिख रहे हैं, मतलब व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म स्पूल इज अ सिलिंड्रिकल डिवाइस ऑन विच द फिल्म और मैग्नेटिक टेप, थ्रेड और अदर फ्लेक्सिबल मटीरियल्स कैन बी वूंड, दैट इज विच वर्क्स एज अ रील। अब देखो ये जो हमें दिख रहा है दिस इज अ स्पूल शेप्ड वर्टिब्रे, यू कैन सी दिस वर्टिब्रे इट लुक्स लाइक अ सेंट्रल पार्ट ऑन विच द रील्स कैन बी फोल्डेड अपॉन, ठीक है, इसीलिए इसे कहते हैं कि इट इज अ स्पूल लाइक वर्टिब्रे, ओके, एंड इट इज फाउंड विदइन द लिपोस्पोंडाइली। नाउ दे वेर स्मॉल लेट पैलियोजोइक एम्फीबियंस, दे आर एक्सटिंक्ट फॉर्म, दे आर स्मॉल, दे आर लेट पैलियोजोइक एम्फीबियंस, ओके, फ्लरिश इन द कार्बोनिफेरस एंड डिसअपियर्ड इन द परमियन, मतलब कार्बोनिफेरस से परमियन तक ही वो प्रेजेंट थे, दे हैव फ्लरिश इन द कार्बोनिफेरस एंड फाइनली दे हैव डिसअपियर्ड बाय द परमियन, दे वर वर्सेटाइल इन एडेप्टेशन, वर्सेटाइल इन एडेप्टेशन मतलब दे कुड अडॉप्ट टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ हैबिटेट्स। नाउ दे पोजेस्ड परसिस्टेंट नोटोकॉर्ड, इनमें क्या थे, नोटोकॉर्ड परसिस्टेंट थे। नाउ द माइकोसॉर्स, द एग्जाम्पल ऑफ लिपोस्पोंडाइली इज द माइकोसॉर्स, प्लीज कीप इन माइंड दे आर द लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ लिपोस्पोंडाइल्स एंड फ्रॉम द कार्बोनिफेरस टू द अर्ली परमियन वेर मेनली टेरेस्ट्रियल इन हैबिट, ठीक है, हम लोगों ने क्या देखा, दैट इज लैबिरिंथोडोंट में इक्थायोस्टेगा देखा, अपर डिवोनियन टू अपर कार्बोनिफेरस, अब कार्बोनिफेरस में हम लोग क्या देख रहे हैं, माइकोसॉर्स विच आर लिपोस्पोंडाइल्स, दीज आर द लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ लिपोस्पोंडाइल्स एंड दे एग्जिस्टेड फ्रॉम कार्बोनिफेरस टू अपर अर्ली परमियन, ओके, एंड दे आर टेरेस्ट्रियल इन हैबिटेट, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्या है, दैट इज द थर्ड सब क्लास इज द लिस एम्फीबिया, लिस एम्फीबिया दे आर द मॉडर्न ग्रुप्स ऑफ एम्फीबियंस दैट इंक्लूड्स द फ्रॉग्स एंड द सैलामेंडर्स। नाउ सैलामेंडर्स, व्हाट इज अ सैलामेंडर, इट इज अ लिजर्ड लाइक एम्फीबिया विद एन इलोंगेटेड बॉडी एंड टेल एंड शॉर्ट लिम्स, ठीक है, ये जो सैलामेंडर्स होते हैं जनरली दे आर लिजर्ड लाइक एंड दे आर कैरेक्टराइज बाय अ इलोंगेटेड बॉडी एंड टेल एंड अ शॉर्ट लिम्ब, ठीक है, उनके पैर छोटे छोटे होते हैं, उनके बॉडीज क्या होते हैं, दे आर इलोंगेटेड, टेल्स भी बड़ा होता है, दे आर लिजर्ड लाइक। And in the case of Lys amphibia subclass, we have frogs and salamanders. They were first recorded from the Triassic rock. Lys amphibia are diverse group of modern amphibians, ठीक है, being represented by four distinct clades. मतलब क्या है, Lys amphibia में हमें four distinct clades मिल रहे हैं। What do you mean by the term clade? Is a group of organism believed to comprise all the evolutionary descendant of a common ancestor. That is when you have a common ancestor, from these all the descendants, they are having a common ancestor. ठीक है, there is a group of descendants and these descendants, they have a common ancestor. This is known as a clade. Now, they have four distinct clades. What are they? Is the extinct, the extinct albanipetotids, the mid-Triassic to Miocene forms, the anurans, frogs and toads, the urodelis, newest and salamanders, and the gymnophionans, the limbless caecilians. ठीक है, इसमें जो important है, just remember that frogs and toads are present, newest and salamanders are present, and we have a strange little amphibian that looks like earthworm. Which are they? They are the caecilians. Okay. Now, in this case, you have could see the figure. The first is the skeleton of a Cretaceous celtidens. This is, you can see that a frog-like creature is present. Isme kya hai? Amphibians ke properties show kar rahe hain. Okay. And what you can see here is the modern frog. Okay, ye jo hai ek modern frog ka picture hai. Now, the first frog jo hai, this is the picture. This is a Triadobatrachus. Okay, the first frog, Triadobatrachus picture, you can see here. Matlab dheere dheere, the hind limbs, they have folded, infolded to form a stronger support so that they could jump on the land.
ठीक है, जो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में आ रहे हैं धीरे धीरे. व्हाट वी कैन सी स्लोली दैट द हाइंड लिम्स दे हैव फोल्डेड अपॉन टू फॉर्म अ स्ट्रॉन्गर लिम्ब स्ट्रक्चर सो दैट दे कुड जम्प ऑन द लैंड. ओके, दैट विल हेल्प देम टू हैव अ टेरेस्ट्रियल मोड ऑफ लाइफ. नाउ फर्स्ट फ्रॉग में जस्ट रिमेंबर दैट द नेम ऑफ द फर्स्ट फ्रॉग इज द ट्रायडो बैट्रकस. We can see here is the Triadobatrachus figure. This Triadobatrachus, with time they had developed this strong hind limbs which helped them to jump on the lands. ठीक है. Now next what we have is the caecilian. Now caecilian we have seen that they look like earthworm. What you can see is that this is the figure of a typical modern caecilian. It looks like earthworm. Earthworm की तरह ही दिख रहा है. ठीक है. We can see here that is the gymnophionans. They are known as the limbless caecilians. They do not have any limbs. उनमें कोई हाथ पैर नहीं होते. So they looks like earthworm. Okay. So we have till now seen the three subclasses of amphibia. That is the Labyrinthodontia, the Lepospondyli and the Lysamphibia. हम लोगों ने डिफरेंट उनके एग्जाम्पल्स देखे हैं, उनके टाइप्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिविशंस देखे हैं. अब इसमें कोई डाउट है तो प्लीज़ टेल मी. आई विल मीन्स फिर से समझा दूंगी. अगर ये जो टीथ पैटर्न है लैबिरिंथोडोंटिया टूथ स्ट्रक्चर, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज़ कीप इन माइंड एंड द एग्जाम्पल. सेकेंड इज दैट द लिपोस्पोंडाइली दे आर कैरेक्टराइज्ड बाय द फ्यूज्ड स्पूल लाइक वर्टिब्रेज. And the example is the mycosaurs, the largest group of lipospondyles, and the recent or the modern amphibians, the Lysamphibia, they generally consist of the frogs, the toads, the salamanders, the newts, or the caecilians. What are the caecilians? They are strange little amphibians that look like earthworm. ठीक है, ये जो deficiencies मैंने बताए यहाँ तक कोई doubt है? I hope डाउट होगा तो पूछ लो. आई विल वेट फॉर फॉर सम टाइम देन आई विल एंड द क्लास. ओके, सो आई डोंट थिंक देर इज एनी डाउट. आई होप ये पार्ट क्लियर हो गया होगा. द स्टडी मटेरियल इट विल बी अपलोडेड इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. वहाँ से जो लिंक है वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और अपने दोस्तों के बीच में भी शेयर कीजिए सो दैट दे कुड ऑल्सो स्टडी इट. एंड इफ देर इज एनी डाउट प्लीज़ लेट मी नो. इन एनी ऑफ द क्लास यू कैन आस्क योर डाउट. ओके, एंड आई होप दिस सेक्शन इज मीन्स समझ गए हो, क्योंकि एम्फीबियंस का जो पार्ट है वो छोटा सा है. नाउ नेक्स्ट जो है वो रेप्टिलिया देखेंगे. ठीक है, देन एप्स, देन मैमल्स. ओके, सो If there is any doubt, please ask. यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो जनरली जो टीथ पैटर्न मैंने बताया वहाँ से आ सकता है. द टूथ पैटर्न दैट आई हैव टोल्ड यू दैट दे कंसिस्ट ऑफ अ लैबिरिंथोडोन टाइप ऑफ डेंटिशन पैटर्न. ठीक है, वो थोड़ा याद रखो. एंड द स्पूल शेप्ड वर्टिब्रे इन लेपोस्पोंडाइल्स. ओके, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. द एग्जाम्पल्स दैट आई हैव टोल्ड यू एंड द चेंज ऑफ द फिश टू एम्फीबियंस. दिस इवोल्यूशनरी मीन्स इवोल्यूशन हैज टेकन प्लेस फ्रॉम द क्रोसप्टेरिजियन फिशेस. ठीक है, इन द लेट डेवोनियन. ठीक है, आई होप दिस पोर्शन इज क्लियर. नाउ नेक्स्ट पार्ट में हम लोग रेप्टिलियाज देखेंगे. ओके, जो रेप्टाइल्स का पार्ट है. सो आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज़ बी प्रेजेंट इन द नेक्स्ट क्लास. ठीक है, द थिंग्स दैट आई है आई एम टेलिंग यू स्टडी इट फ्रॉम द स्टडी मटीरियल गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ओके ओके, थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग विद मी एंड आई होप ये आप समझ गए हो आज का जो पढ़ाया गया है. ओके, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए. आई एम टेलिंग यू अगेन एंड अगेन देर इज़ नो प्रॉब्लम इफ़ यू आस्क योर डाउट्स. ओके, आई थैंक यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ एकेडमी ऑफ अर्थ साइंसेस एंड प्लीज़ शेयर द लिंक एंड इफ़ यू लाइक द क्लास प्लीज़ फील फ्री टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. ओके, थैंक यू एवरीवन.